तबदिक यानी ट्यूबरकुलोसिस एक इन्फेक्शियस डिजीज है जो कि माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम के जरासीमों से होती है। ये जरासीम फेफड़ों में मौजूद खुलियों पर हमला करके उनको मार देते हैं। मरने वाले खुलियों से निकलने वाला मोहलिक मवाद जो खून के रास्ते दूसरे अज़ा तक पहुंचता है तो ये उन अज़ा की तबाही का बायस बनता है। ये बीमारी खांसी, छींकों और सांस के जरिए हवा में खारिज होने वाले ज़रात से फैलती है। पाकिस्तान में टीबी की शरह बाकी ममालिक के मुकाबले में काफ़ी ज़्यादा है। इसकी वजूहात में गुंजानाबादी, गुर्बत और तिब्बी सहूलियात की कमी शामिल है। वो अफराद जिनकी कुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर हो, जैसे कि ग़िज़ाइयत की कमी के शिकार अफराद, डायबिटीज़ के मरीज़ या एड्स के मरीज़ इस बीमारी के लिए आसान शिकार साबित होते हैं। टीबी के आम अलामात में 2 हफ्ते से ज़्यादा चलने वाली खांसी, बुखार, रात को पसीना आना, वजन का गिरना और खांसी में खून आने के साथ साथ थकावट और कमजोरी भी शामिल है। अगर ये अलामात जाहिर हों तो फौरी डॉक्टर से मशवरा करना कामयाब इलाज के लिए इंतहाई ज़रूरी है। ट्यूबरकुलोसिस की तशखीस के लिए स्पूटम कल्चर टेस्ट, छाती का एक्सरे और जीन एक्सपर्ट टेस्ट किए जाते हैं। टीबी का इलाज एंटीबायोटिक्स के कोर्स से होता है जो कम से कम 6 महीने तक चलता है। इब्तिदा में मरीज को 4 अद्वियात दी जाती हैं जो वक्त और ज़रूरत के साथ कम कर दी जाती हैं। मुकम्मल इलाज के लिए दवा बाकायदगी से रोज़ाना लेना ज़रूरी है। जी हाँ, अगर मरीज इलाज मुकम्मल होने से पहले दवा लेना छोड़ देता है तो बीमारी पहले से ज़्यादा शिद्दत से वापस आती है क्योंकि जरासीम ड्रग रेजिस्टेंट हो जाते हैं। इसीलिए दवा का मुकम्मल कोर्स इलाज के लिए सबसे अहम कदम है। नहीं, टीबी फेफड़ों के अलावा हड्डियों, गुर्दों और दिमाग पर भी असर अंदाज होता है। इसे एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी कहते हैं। आमतौर पर यह समझा जाता है कि टीबी हाथ मिलाने से फैलती है। कुछ लोग ये तक यकीन करते हैं कि खाने के बर्तन या टॉयलेट सीट से भी टीबी का मर्ज एक शख्स से दूसरे तक फैल सकता है। इन सब बातों में कोई हकीकत मौजूद नहीं। टीबी सिर्फ खांसी या छींक के जरिए हवा में फैलने वाले ड्रॉपलेट से फैलती है। टीबी एक काबिल इलाज मर्ज है बशर्ते के मरीज दवा का कोर्स मुकम्मल करे। अगर कोई शख्स खुद में कोई भी अलामात देखे तो जल्द अज जल्द अपने करीबी हेल्थ सेंटर से टीबी का टेस्ट बिल्कुल मुफ्त करवाए। हुकूमती प्रोग्राम्स के तहत इसकी अद्वियात मुफ्त मैसर होती हैं। बरवक्त तशखीस, आगाही और दवा के मुकम्मल कोर्स के जरिए इस मर्ज पर काबू पाया जा सकता है। मजीद मालूमात के लिए अभी ऑनलाइन विजिट करें, डॉक्टर से मशवरा करें और मेडिकल टेस्ट पर डिस्काउंट्स भी हासिल करें।